दामले विद्यालय रत्नागिरी नगर परिषद शाळा क्रमांक पंधरा इथे प्रजासत्ताक दिन उत्साहात व वा आनंद वातावरणात साजरा करण्यात आला ध्वजारोहण सोहळा पूर्वा मिरकर मॅडम यांच्या हस्ते करण्यात आला त्यावेळी मुख्याध्यापिका नीलम जाधव राजेश आंबेकर शिक्षक व पालक उपस्थित होते एपीजे कलाम विद्यालय मिरकरवाडा येथे प्रजासत्ताक दिन उत्साहात साजरा करण्यात आला त्या प्रसंगी जमातुल मुस्लिम इन मिरकरवाडा पांजरी मोहल्लाचे सेक्रेटरी नजरुद्दीन वस्ता खैरे उम्मत मिरकरवाडाचे सेक्रेटरी इकबाल खान शिक्षक पालक संघाचे सदस्य व शिक्षण तज्ज्ञ निसार दर्वे तसेच पालक वर्ग व ग्रामस्थ मोठ्या संख्येने हजर होते निसार दर्वे यांच्या हस्ते ध्वजारोहण करण्यात आले या प्रसंगी नजीरुद्दीन निसार गर्वे यांनी प्रजासत्ताक दिनासाठी शुभेच्छा देऊन आपले विचार मांडले एपीजे अब्दुल कलाम या उर्दू शाळेतील विद्यार्थ्यांनी सुरेख इंग्रजी व सुंदर अशा मराठी मध्ये प्रजासत्ता माहिती दिली शेवटी शाळेच्या ज्येष्ठ शिक्षिका आपा यांनी सर्वांचे आभार मानले मोहतरम असा हजरात और माल उसी तरह यहाँ पर आए हुए मोजिल मेहमान हजरात और मेरे प्यारे बच्चों आप हजरा बहुत भी वाकिफ़ हैं कि आज का ये योग्य जमोया क्यों मनाया जाता है पूरे हिंदुस्तान के गोशे गोशे में आज का दिन मनाया जाता है हम सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आज़ाद हुआ अंग्रेजों के चले जाने के बाद यहाँ पर हमारे लिए कोई कानून नहीं था जिसके लिए जब हमारे देश का कानून बनाने के लिए एक कमेटी बनाई गई जिसे दस्तूर या संविधान हम कहते हैं वो बनाने की जिम्मेदारी डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर इन्हों की कयाजत में की गई जिसमें हर मजहब के माहिर लोग थे और उससे हमारे उर्माए कराम भी थे इसी की वजह से इस देश का जो संविधान जो दस्तूत चल रहा है वो हर वो हर मजहब की अपनी अपनी आजादी के लिए आजाद है खुद मुख्तार है कि अपने मजहब के हिसाब से लोग यहाँ पर अपने अपने जो है तकरीबा हो शादी ब्याह हो और भी कुछ हो वो मना सकते हैं तो इस तस्तुर के बनने की वजह से हम जो है सब एक हैं सारे हिंदुस्तान के मजाब सारे हिंदुस्तान के लोग एक हैं और इसके बारे में एक मैं शार पेश करता हूँ दुनिया में यही मुल्क है अमन का मस्कन दुनिया में यही मुल्क है अमन का मस्कल। मिलजुल <coughs> कर रहते हैं यहाँ सब वो व्रम्मा तहजीब महती है यहाँ सूरत गुलशन तहजीब महती है यहाँ सूरत गुलशन कुरहान की तिलावत है कहीं तो राम का कीर्तन तो अलहमदिल्ला इस देश के इतफाक़ में हम लोगों ने मिलजुल कर रहना चाहिए यहाँ पर कोई भी ऐसा काम न हो जिससे हमारा देश बदनाम हो सबने एक होकर काम करना चाहिए और इसी के, के साथ मैं अपनी छोटी सी मुख्तर बात को खत्म करता हूँ शुक्रिया के साथ अलैक मंजिल मकसूद हम ये ईमान रखते हैं हम अपनी रहनुमाई

त्यौहार छब्बीस जनवरी दो आज मनाई जा रही है ये हमारे लिए फ़खर का दिन है इस दिन पे हम जितना भी फख्र करें तो है क्योंकि अंग्रेजों से हमने आज़ादी लेने के बाद उनको यहाँ से फगाने के बाद ये दिन जो हमारे हुकूमत हिस्सा है उन्नीस सौ पचास से ये मतलब ठंडा मंदा या छब्बीस जनवरी का ये मतलब मनाना शुरू किया है बेगम दाऊद नाईक हायस्कूल रत्नागिरी इथे प्रजासत्ताक दिन उत्साहात साजरा करण्यात आला ध्वजारोहण सोहळा आयडियल एज्युकेशन सोसायटीचे उपाध्यक्ष मुनीर शेखे यांच्या हस्ते करण्यात आले त्याप्रसंगी शाळेचे मुख्याध्यापक समीर सर प्रायमरी स्कूलचे हेडमास्टर मुनिदा काजी सुपरवायझर रफिया लांबे जक्रिय कोतवेकर शिक्षक व पालक उपस्थित होते बेगम आजीजा दाऊद नाईक हायस्कूलच्या वतीने यावर्षी छत्रपती शिवाजी महाराज स्टेडियमवर इसरोचा देखावा सादर करून उपस्थित प्रेक्षकांचे मन जिंकली हा देखावा सादर करण्यासाठी जवळपास चारशे पन्नास विद्यार्थ्यांनी भाग घेतला होता त्याचप्रमाणे असा संचालन केले साखर येथील शेख हसन उर्फभाई शेठ हसन दाऊद नाईक उर्दू हायस्कूल संस्थेचे उपाध्यक्ष अल्लाउद्दीन साखरकर यांच्या हस्ते शाळेत ध्वजारोहण करण्यात आले त्यावेळी चेअरमन निसार राजपूरकर मुख्याध्यापक अजिम कोतवडेकर इम्तियाज पटेल इतर मान्यवर उपस्थित होते